छोटा कान्हा खेल में खोया, नदी के पास अकेला बोला, छप छप पानी मैं तो आऊं, नाचू गाऊं मस्ती बांटू। एक बार की बात है, नदी के किनारे छोटा कान्हा अपने गायों के साथ मस्ती कर रहा था। उसके सिर पर मोर पंख था, गले में बांसुरी टंगी थी और पांवों में छोटी छोटी पायलें थी जो छन छन करती थी। कान्हा आज बहुत खुश था। चलो चलो आज नदी में पैर डुबोते हैं, उसने गायों को पुकारा। छुटकी, लाली, मटकी, गोरी सब दौड़ी आई। पेड़ों पर तोते बोल रहे थे, फूल हवा में हिल रहे थे और दूर दूर तक धूप चटक चटक फैली थी। लेकिन यमुना का पानी आज कुछ अलग था। कान्हा ने पानी की तरफ देखा। पानी काला था, एकदम स्याही जैसा। उसमें कुछ हलचल सी थी, जैसे कोई बड़ी चीज अंदर घूम रही हो। गायें रुक गईं। एक गाय डरकर पीछे हट गई। कान्हा ने उसकी पीठ थपथपाई और बोला, अरे डर मत, ये तो पानी है, मैं हूँ ना। और फिर वह नदी की तरफ बढ़ गया। जैसे ही वह पानी के करीब पहुंचा, पानी से बबल्स निकलने लगे। कान्हा मुस्कुराया। कोई खेल रहा है पानी में क्या? उसने बांसुरी निकाली और हल्का सा सुर छेड़ा। पुम, पुम, पुम। बबल्स और ज्यादा आने लगे। अब पानी की सतह पर एक काली परछाई दिखाई देने लगी, गोल गोल, भारी, फिसलती हुई। कान्हा की आंखें चमक उठी। ओहो, यहाँ कोई है। उसने नदी में धीरे से एक पैर डाला। पानी ठंडा था और गहरा। और तभी नदी के बीच से एक बड़ा नाग ऊपर आया। उसके 5 फन थे, काले, चमकीले और एकदम गोल। उसकी आंखें नीली थीं, जैसे यमुना की रात हो। उसके मुंह से धुआं सा निकल रहा था। लेकिन भाई, डरावना नहीं था। वो तो थोड़ा गुस्सैल खरगोश जैसा लग रहा था, फुफकारता हुआ लेकिन प्यारा। नाग बोला, तुम कौन हो जो मेरी नदी में आया? कान्हा बोला, मैं कान्हा हूँ, मैं खेलने आया हूँ। नाग ने फन घुमाया, ये मेरी नदी है, यहाँ कोई नहीं खेलता। कान्हा ने मुस्कुराकर कहा, खेल तो सबके लिए होता है, नदी भी मुस्कुराना चाहती है, डराना नहीं। नाग चौंका, मुस्कुराना? मैंने तो कभी नहीं मुस्कुराया। कान्हा बोला, तो चलो आज हम खेल खेलते हैं। अगर मैं तुम्हारे फन पर नाच गया और तुम हिल भी नहीं पाए तो नदी मेरी। नाग बोला, और अगर तुम गिर गए? कान्हा बोला, तो मुरली तुम्हारी। नाग ने कहा, ठीक है, देखता हूँ तुम क्या कर सकते हो। अब सब गायें किनारे पर खड़ी थीं। पेड़ों पर बैठे तोते चिल्ला रहे थे, कान्हा कान्हा झूला झूल। कान्हा एक छलांग में नाग के फन पर चढ़ गया। अब शुरू हुआ मस्ती का खेल। नाग का पहला फन थोड़ा हिला, दूसरा थोड़ा और कांपा, तीसरा ऊपर उठा। पर कान्हा तो नाच रहा था, छोटे छोटे कदमों से, पायल की छन छन के साथ। वो कभी एक फन से दूसरे पर कूदता, कभी फिसलता, कभी घूमता। नाग बोला, अरे ये तो फिसल पट्टी बना दिया तुमने मेरे सिर को। कान्हा हंसा, अरे तुमने तो खुद कहा हिलना नहीं। अब नाग की आंखें गोल हो गईं। कान्हा ने उसकी आंखों में देखा और बोला, कभी मस्ती की है? नाग बोला, नहीं, मैं तो हमेशा डराता रहा। तो आज मस्ती कर। कान्हा ने अपनी मुरली फिर बजाई और उसके साथ नाग खुद भी नाचने लगा। उसके 5 फन ऊपर नीचे होने लगे, जैसे 5 झूले साथ साथ हिल रहे हो। नदी का पानी अब चमकने लगा, बबल्स से इंद्रधनुष बनने लगा। कान्हा ने हवा में उछलकर कहा, ये हुई ना बात। नाग बोला, कान्हा तुम गिरो तो सही। कान्हा ने मुस्कुराकर अपने नन्हे पैर से नाग के बीच वाले फन को हल्का सा ठक ठक किया। नाग बोला, ओए गुदगुदी मत कर, मैं हंस पड़ूंगा। कान्हा बोला, हंसना अच्छा होता है। अब नाग हंसने लगा, धीरे धीरे, फिर जोर जोर से। उसका फन हिलने लगा। कान्हा उछलकर एक फन से दूसरे पर ऐसे कूदा जैसे चॉकलेट की सीढ़ियां हों। अब पेड़ भी हिलने लगे, पंछी गा रहे थे, गायें पूंछ हिला रही थी। सारी नदी बज उठी, छप छप छप, टप टप टप। नाग बोला, ठीक है कान्हा, तुम जीत गए, अब ये नदी सबकी है। कान्हा नीचे उतर आया। उसने मुरली नाग को दी और बोला, ले लो, तुम भी सीखो बजाना। पानी को अब मीठा बनाओ, डरावना नहीं। नाग ने मुरली ली और पहली बार मुस्कुराया, अब मैं डराऊंगा नहीं, मैं तो नाचूंगा। अब नदी फिर से नीली हो गई। कमल के फूल फिर से खिल उठे। मछलियाँ वापस आ गई। कान्हा ने गायों को बुलाया, चलो अब हम सब नाचे। सब गायें, बच्चे, तोते और नाग भी मिलकर मस्ती करने लगे। कोई डर नहीं था, सिर्फ मस्ती थी, दोस्ती थी और कान्हा की नन्ही मुस्कान थी। और तब से जब भी कोई बच्चा नदी के पास हंसता है, नाग छुप कर देखता है और खुद भी मुस्कुराता है।
कहानी हो गई खत्म प्यारी, अब है बारी हाथ हिलाने की। कान्हा बोले, हंसो गाओ, हर दिन कुछ नया बनाओ। टूटी फ्रूटी टॉट्स के संग मिले फिर से मस्ती के रंग। प्यारे बच्चे बाय बाय करो, गालों पे प्यार भरो। बोलो बाय बाय, थोड़ा झूमे थोड़ा नाचे, टूटी फ्रूटी कहे, कल फिर से मिलेंगे बच्चों के साथ।